आईटी सेक्टर के बारे में, जहां पे एक बहुत बड़ी न्यूज़ सामने निकल के आई है कि टीसीएस ने 2% का वर्कफोर्स जो उनका है, 6 साढ़े 6 लाख टोटल जो इनकी स्ट्रेंथ है, उसमें से 2% एम्प्लॉयज़ को ले ऑफ करने का फ़ैसला करा है। ये सीईओ ने डिक्लेयर किया टीसीएस के आज ही। और इसका अनुमानित जो नंबर होगा वो 12,000 एम्प्लॉयज़ से ज़्यादा एम्प्लॉयज़, 12 से 13,000 एम्प्लॉयज़ इसमें इम्पैक्ट करेंगे। और ये जो ले ऑफ है, ये कंपनी ने साइड किया है एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मोमेंटम को देखते हुए और उसके इम्पैक्ट को कंसिडर करते हुए रीस्किलिंग पे ध्यान देते हुए उन्होंने इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं वर्कफोर्स में डिफरेंट स्किल सेट्स जो रेलेवेंट नहीं है या वो रेलेवेंट नहीं रहेंगे। उस बेसिस पे 12,000 से ज़्यादा